ये देखिए हमारे ग्राउंड में फील्ड में आज घोड़े भी आए हैं घूमने के लिए, टहलने के लिए। मालिक आ गया है उसका लेने के लिए, अब उसका मालिक लेके सब घोड़े को चला जाएगा। यहाँ पे हमेशा आते हैं लोग चारा खाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे फील्ड है, हरी हरी घास होती है, तो अपना वो लोग यहाँ पे टहलने घूमने और खाने के लिए आते हैं, फिर अपना शाम को चले जाते हैं।